1948 में शिलोंग की इस रहस्यमय घटना ने सबको हैरान कर दिया, क्योंकि कई हफ्तों तक हर शाम सूरज ढलते ही पहाड़ियों के बीच से एक अजीब सीटी जैसी हवा की आवाज सुनाई देती थी, मानो कोई अदृश्य बांसुरी बजा रहा हो। दिन में सब शांत रहता था, पर जैसे ही आसमान नारंगी होता, हवा अचानक पतली, तेज और बिल्कुल सुर में सीटी बजाती हुई गूंजती। लोग घरों की छतों पर खड़े रहकर ध्यान से सुनते और आवाज हर मिनट तेज होती जाती। क्लाइमेक्स तब आया जब वैज्ञानिकों ने भी जाँच की, लेकिन कोई पक्की वजह नहीं मिली। ना खाली घाटी, ना खास चट्टाने, ना मौसम का कोई पैटर्न इस रहस्य को समझा सका, और कुछ ही दिनों बाद वो आवाज बिना निशान छोड़े गायब हो गई। ऐसी अनबिलीवेबल इंडियन घटनाओं के लिए फॉलो जरूर करें।